तक का रास्ता मिल ही गया। ये है कोला सुपर्डी बोरहोल। इस गड्ढे को 1970 में रूस के साइंटिस्ट ने खोदना शुरू किया, लेकिन ज्यादा खुदाई करने पर अंदर गर्मी बढ़ती जा रही थी और खुदाई करने वाली मशीन अंदर ही पिघलने लगी थी, इसीलिए इसे बीच में ही रोक दिया था। 19 साल की खुदाई करने के बाद अंदर माइक्रोफोन्स भेजे गए और ये आवाज सुनने को मिली।